हेलो जी, राम नाम सभी को। तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि सब लोग अच्छे हो गए और अच्छे होने भी चाहिए। तो आज का ब्लॉग स्टार्ट हो रहा है इस दोपहर के टाइम से और अभी आ गया हूँ यार मैं प्रतापपुर केवरा के जस्ट अंदर पे पलटा गाँव में। तो यहीं पे अपन लोग आ गए हैं और यहाँ पे कंप्लीट बहुत दिनों के बाद 12 बेस का साउंड चेक ले आया हूँ। मजा तो रहेगा सुनने में। ये देखो इधर सेटअप वगैरह है और इधर पूरा पब्लिक भी है, सब लोग वेटिंग में है और हम लोग भी वेटिंग में हैं। तो फिलहाल अभी स्टार्ट जनरेटर वगैरह हो गया है तो चालू होने वाला है। सुनाते हैं आप लोग को, बताना कैसा लगा और बाकी मिलते हैं। चलो। और बाकी इधर भाई लोग भी आए हैं और उधर भी बलागर साहब लोग आए हैं और इधर भी एक भाई है। बाकी मिलते हैं, साउंड चेक करते हैं। इधर आओ, सुनते हैं और देखते हैं। अब बजाएंगे ये आशुतोष। लैपटॉप चेंज, 12 बेस 2 टॉप। गाइस साउंड चेक वगैरह तो हो गया, हमको तो बहुत अच्छा लगा और आप लोगों को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और इधर बाकी मशीन वगैरह अभी अपन लोग सुने 12 बेस का साउंड चेक और मेरे ख्याल से ये वाला जो लोगो वगैरह है ये अपन लोग फर्स्ट टाइम देखे इस सेटअप का। और इधर बाकी डीजे ऑनर भाई, आपका नाम बता दो। मेरा नाम पुष्पराज है।
पुष्पराज है। और इतना अगर 12 बेस को, अभी तो फिलहाल यहाँ पे 8 बेस है और 2 टॉप है, फिलहाल अभी 12 बेस था, तो 12 बेस को अगर कोई परचेस करना चाहेंगे तो फिर प्राइसिंग वगैरह कितना हो सकता है इसका? इसका प्राइसिंग 12 बेस का 1,10,000 लगभग जाएगा 1500 वाट में। 1500 वाट में। ये हेलो साउंड का स्पीकर है, मेड इन जापान है। हाँ, इसीलिए प्राइस थोड़ा लो पड़ता है आइडियोटोन डायनामाइट से। हाँ, अगर कोई आइडियोटोन डायनामाइट कुछ भी अगर परचेस करना चाहेगा तो भी मिल जाएगा। ये ऑर्डर पे बना हुआ है। हाँ, मतलब इसका कस्टमर आया था अभी जो साउंड चेक कर रहे थे आप? हाँ, आए थे। उनके अच्छा। पास अभी बजट का कमी है, एडवांस देके गए हैं। हाँ, तो फिर वो डिस्पैच होगा उनका। अच्छा, बाकी भाई का गोडाउन वगैरह दिखाते हैं, और आपका अगर कोई विजिट करना चाहे या खरीदना चाहे तो फिर कॉन्टैक्ट नंबर शेयर कर दीजिए। मेरा नंबर है 62 65 16 82 71। ये गाइस, बाकी आप लोग परचेस करना चाहें तो भाई के नंबर से कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी ये एरिया लोकेशन एक बार बता दीजिए, तहसील कौन सा पड़ता है? हम लोग का प्रतापपुर वाला प्रतापपुर, पड़ता है। बनारस रोड मार्ग और भैंसा मुड़ा, कौन सा गांव? पलढ़ा। भैंसा मुड़ा से 8-10 किलोमीटर अंदर में पड़ता है, अंदर गांव में थोड़ा पड़ता है। ठीक है, बाकी गोडाउन वगैरह चेक कराते हैं आप लोग को, और विजिट करना चाहें तो कर सकते हैं। गोडाउन में बहुत सारा पड़ा हुआ है। और जो लोकल टैप यूज करते हैं मंडप के नीचे, उनके लिए बहुत बड़ा वो है, बहुत सस्ता में ही मिल जाता है। 28,000 से स्टार्ट, 28 से 35 तक, वो भी ओरिजिनल स्पीकर, इंडियन ओरिजिनल होगा। बाकी आइडियो तो सभी तो है ही है। बाकी ये पहले जनरेटर और ये दूसरा जनरेटर, यही दोनों इस्तेमाल हो रहे थे अभी साउंड चेक के लिए। जनरेटर को बेचना भी है। अच्छा, बेचना भी है। हाँ, ये जनरेटर को बेचना है। कितना के? 20 kVA का है। और ये जनरेटर सेल होने वाला, और वो वाला 15 है। एक ठो 20 kV, एक ठो 15 kV। ये लगभग 75 में दे देंगे, बाकी आने के बाद जो भी ऊपर नीचे होगा देखा जाएगा। और भैया मेरे को 60 डब्बा दिख रहा है, किसका डब्बा? वो हम लोग एक्सपेरिमेंट किए थे, 6-15 का है, बहुत पहले ही एक्सपेरिमेंट किए थे कि बजता कैसे है। टाइट बजा था, शिवपुर में लगाए थे हम 2020 या 19 में। तो फिर खुद से बनाए हुए थे कि बाहर से मंगाए थे? नहीं, खुद से बनाए थे, इसीलिए रखाया हुआ है। अच्छा, चलते हैं अंदर की ओर। स्पीकर रिपेयरिंग भी होता है, आज आया था, लेकिन हम लोग पूरा बिजी थे तो नहीं कर पाए। मशीन भी रिपेयरिंग करते हैं यहाँ, पूरा अंधेला है। तो पूरा न्यू स्पीकर, डीजे प्लस स्पीकर है, वो भी मिल जाएगा। और डीजे प्रो प्लस का भी है, बहुत सारा स्पीकर वगैरह भरा हुआ है, पूरा सामान कैबिनेट। इधर रेडी हो रहा है स्पीकर, रखे हुए हैं। बाकी सब ऑर्डर पे सब मिल जाएगा, जाली वगैरह सब रखे रहते हैं। एक और है खेत छाप में, वो अलग था थोड़ा सा। अच्छा, इसका लोगो अलग है। इसका लोगो अलग है, कोई ये वाला भी चाहिए तो वो भी मिल जाएगा। तो आप कस्टमर के हिसाब से, हाँ, जाली तो उसके हिसाब से बार बार नहीं कर सकते हैं, लेकिन कैबिनेट स्पीकर सब हो जाएगा कस्टमर के डिमांड। कस्टमर की काहे कि ये ज़्यादा पीस से हम लोग को फैक्ट्री से आता है, 4 या 6 पीस नहीं हो पाएगा। अगर कोई 12 पीस करवाना चाहे तो अपना नाम भी लिखवाना चाहे तो हो जाएगा। और जो लोगो चाहेगा वो भी हो जाएगा। सभी कंपनी का स्पीकर मिल जाएगा। डीजे प्रो प्लस इंडियन में मिलता है, इंडियन कम प्राइस में। जो कोई लोकल यूज करता है ना मंडप के नीचे कुछ, हाँ। वहाँ भी। और इसका थोड़ा बजट कॉस्टली आता है, वो भी लोडिंग में भी चल जाता है। जो 2 टैप था ना ऊपर, हाँ। 8 बेस के साथ, तो हाँ। डीजे प्रो प्लस का ही था। अच्छा, इसका कॉपी भी आता है, ओरिजिनल भी आता है। हम्म। और आइडियो एक्स का भी मिल जाएगा, और नोट्रॉक्स का भी मिल जाएगा। स्पीकर मेरे पास रखाया हुआ होगा। ये घर नहीं, गोदाम है डीजे वाला। ठीक है गाइस, बाकी अपन लोग भी चलते हैं घर, और इस वाले वीडियो को भी करते हैं गाइस इंडोर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय। और चैनल फटफट तो लाइक कमेंट शेयर से ठोक देना। बाकी गुटका मैन से मिलो। हेलो। ठीक है, बाकी हम लोग भी चलते हैं घर और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।